स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज आप लोगों को मैं बताने जा रही हूँ टिप्स एंड ट्रिक्स, जिससे कि आप अपने रसोई गैस को 1 महीने की जगह 1.5 महीने तक आप उसका उपयोग कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो देखिए और इस टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो कीजिए और हमें अपने कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें, और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। आपका एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जब भी हम गैस स्टोव पर किसी भी बर्तन को चढ़ाएंगे तो उसे हम भींगे हुए नहीं चढ़ाएंगे। इस तरह अगर हम भींगे हुए उसको चढ़ाएंगे तो गैस हमारा बहुत वेस्ट हो जाएगा। इसीलिए हम इसको किचन टॉवल से पहले इसे पोंछ लेंगे। ये अंदर और बाहर दोनों हमको अच्छी तरह से पोंछ लेना है। फिर हमको इसे रसोई गैस पे चढ़ाना है, स्टोव पे। कोई भी बर्तन हो, चाहे ये मेरा इस तरह का स्टील का कोई बर्तन हो, भगोना हो या फिर ये कुकर हो, किसी को भी हम यूज़ करने से पहले ऊपर और नीचे दोनों हम किचन टॉवल से पोंछ के सुखा लेंगे। फिर हम इसको रसोई गैस पे चढ़ाएंगे। आलू जब भी आप उबालिए तो उसको हर आलू में नाइफ की सहायता से आप एक छेद कर दीजिए और इसे कुकर में डालिए। और जितने भी आलू में हैं सब में इसी तरह नाइफ की सहायता से हमने छेद कर दिया है। और पानी भी हम कुकर में उतना ही डालेंगे कि जितने तक आलू है उससे 1/2 इंच कम होना चाहिए। तो इससे क्या होगा, हमारी गैस का सेविंग बहुत ज़्यादा होगा। तो हम कम गैस खर्च करके ही अच्छे से आलू उबल जाएगा मेरा। जब भी हम खाना बनाते हैं तो शुरू में जब हम बर्तन रखते हैं तो इसे हम हाई फ्लेम पे गरम करेंगे, और जब ये बर्तन पूरी तरह से गरम हो जाएगा तो हम गैस मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। खाना हमेशा क्या होता है कि मीडियम फ्लेम पे ही पकता है। हाई फ्लेम पे खाना या तो जलेगा या तो कच्चा रह जाएगा, तो जिससे हमारी गैस की काफ़ी बर्बादी होगी। इसीलिए हमें खाना हमेशा मीडियम फ्लेम पे ही बनाना चाहिए। चावल को हम आधे घंटे पहले धो के रख लेंगे। जब भी हम दाल और चावल बनाएंगे तो उसको आधे घंटे पहले धो के रखेंगे। उससे क्या होगा कि हमारा दाल चावल बहुत ही जल्दी पक जाएगा, और दाल भी काफ़ी टेस्टी बनेंगे और चावल भी काफ़ी खिले खिले बनेंगे, और हमारी गैस का भी बचत काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। अक्सर हम क्या करते हैं कि गैस ऑन कर देते हैं और फिर हम बर्तन स्टैंड से कढ़ाई निकाल के और तब हम गैस स्टोव पे चढ़ाते हैं कढ़ाई। तो इस बीच जो समय होता है वो मेरा गैस बर्बाद होता है। तो इसे हमें ध्यान में रखते हुए गैस को पहले नहीं जलाएंगे। पहले इसे मैं कोई भी बर्तन चढ़ाएंगे, चाहे वो कढ़ाई हो या कुकर हो या पैन हो, ये कोई भी बर्तन चढ़ाने के बाद ही हम गैस को ऑन करेंगे इस तरह से। तो इस तरह से हमारी गैस की काफ़ी बचत हो जाएगी। कोशिश करें कि हम जब भी खाना बनाएं तो कुकर में ही खाना बनाएं, जिससे हमारी खाना जल्दी भी पकेगी और हमारी गैस का बचत भी होगा। खाना हमेशा ढक के पकाएं, जिससे हमारी गैस की काफ़ी बचत हो जाएगी। हर 15 डेज पे हम गर्म पानी में थोड़ा सा बेकिंग सोडा और थोड़ा सा डिश वॉश डाल के इसमें बर्नल को साफ़ करेंगे। 15 मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे, और फिर हम इसको ये टूथब्रश की सहायता से हम इसे साफ़ कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा बर्नल का जितना भी छेद है वो खुल जाएगा और हमारा गैस ठीक से जलेगा और हमारा गैस का बर्बादी बिल्कुल ही नहीं होगा। जब भी हम फ्रीज में ये चना भिगो के रखे हुए हैं, सब्जी बचा हुआ, मेरी बची हुई सब्जी है, या मैं अपनी सुविधा के अनुसार पहले से सब्जी को काट के जिपलॉक पॉलीथीन में रखी हुई हूँ, तो ये सब को मैं अगर फ्रीज से डायरेक्ट निकालूंगी और डायरेक्ट अगर इसे मैं बनाना शुरू करूँगी तो गैस की काफ़ी बर्बादी होगी। इसीलिए पहले इसे हम रूम टेम्परेचर पे आने देंगे, फिर हम इसे गैस स्टोव पे चढ़ाएंगे, तो हमारी गैस की काफ़ी बचत हो जाएगी। और लास्ट में हमें ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि जब भी हम खाना बना चुके हैं, जैसे सुबह का ब्रेकफास्ट बन गया, दोपहर का लंच बन गया और रात का डिनर बन गया, तो रेगुलेटर ऑफ करना ना भूलें। रेगुलेटर ऑफ करके ज़रूर रखें, इससे हमारी गैस की काफ़ी बचत होगी।